आज का एक वापस से एक वीडियो के बाद मैंने मंगाया एक वॉच। जैसे देखो एंजल स्टाइल जैसा है, बट ये खोलते इसको, ये देखते खोलते से, तो ऐसे खोलते आ तुम ना खुल जा, खुल जा, ये तो खुलता नहीं, एक खुल जा, खुलता क्यों नहीं? ऐसे खोलते थ्री देखने क्या था, एंड 3, 2, 1 एंड गो। ये आपको मेरे लिए फालतू का पत्ता है और क्या। वाह भाई, ऐसे ही नहीं देखा, पहले खोल कर दिया था राज्यों ने। आता ना, अब तो निकलता। वो भाई देख रहा, पैस को पहनते कैसे हो सकना। अरे देखा भाई, मतलब पैर के बटन में लाइट ऑन, और फिर बाद में ऑफ। एंड वो छोड़ो, ये तो देखो, ये मतलब वो नहीं है, इस बटन से क्या होता है आप खुद देखो। इससे भी होता है, अच्छा ऑन होता है इससे। और इस बटन से पता नहीं क्या होता है। अरे देखो मस्त है, ऐसे तो मेरी साइज करने लगेगी। आई होप मेरे 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स हो जाए। ये कौन सा बटन, कुछ नहीं हुआ इस बटन से। अच्छा ऐसे ही दिया गया है, और मैं आपको पहले बताया कि इस बटन से भाई, मतलब मुझे समझ में आ रहा है इसे। अल्लाह भी करे, इतना ही, तब तक के लिए बाय।